بسم الله الرحمن الرحيم ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين سورة ياسين میں اللہ جل جلالہ اپنی قدرت کی مختلف نشانی کو بیان فرما رہے ہیں اور یہ وہ نشانیاں ہیں جو عام معمول میں ہمارے ہاں استعمال میں رہتی ہیں اکثر اوقات اس کو ہم استعمال بھی کر رہے ہوتے ہیں دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں ان کے ساتھ ہمارا واسطہ بھی ہوتا ہے لیکن یہ ہے کہ وہ اس کو اس پہلو سے اس پوائنٹ آف ویو سے ہم دیکھ نہیں رہے ہوتے کہ یہ اللہ جل جلالہ کا کام اور اللہ جل جلالہ کی قدرت ہے جہاں مختلف قسم کی کائنات کی اللہ جل جلالہ نے نشانیاں بتلائیں وہاں اب اللہ پاک فرما رہی ہیں کہ ہم اپنے آپ کو آپ لوگ ذرا غور و فکر سے دیکھ لو وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ جس کو ہم زندگی دیتے ہیں جس کو ہم عمر دیتے ہیں اس کو تخلیق میں پیدائش میں دوبارہ سے واپس لوٹاتے ہیں نَقَسَ ثُمَّ نُكِسُوا عَلَىٰ رُؤُوسِهِمْ نَقَسَ رَأْس کہتے ہیں سر کو جھکا دینا یعنی ایک اڑان تھی چڑھائی تھی اس کو ڈھلوان کی طرف واپس لینا یہ ناکاسا ہوتا ہے کہ اس نے واپس لوٹا دینا یعنی جس کو ہم عمر دیتے ہیں عمر کے بعد اس کو ہم واپس اسی عمر میں واپس لے آتے ہیں جس عمر میں وہ تھا کیا مطلب مطلب یہ ہے کہ جس کو ہم نے بچپنا دیا تھا اور بچپنے میں کیا صورت تھی کہ ہاتھ میں طاقت نہیں تھی اور دانتوں میں طاقت نہیں تھی آنکھوں میں وہ اتنی صلاحیت نہیں تھی جسم میں وہ طاقت اتنی نہیں تھی اب یہ ہے کہ وَمَن نُعَمِّرْهُ جس کو ہم نے کیا کر دیا جس کو ہم نے زندگی دے دی تو اس کو ہم دوبارہ بچپن کی طرف بھی لے آئیں گے ایک وقت تھا کچھ بھی طاقت نہیں تھی اب اس طاقت کے بعد کیا ہوا اس طاقت کے بعد جوانی آئی طاقت آ گئی بازو میں قوت آ گئی ٹانگ میں قوت آ گئی دماغ کی قوت آ گئی قوت گویائی اور ہر پہلو سے اس کو جو ہے وہ طاقت ملی لیکن ایک وقت پھر ایسا ہوا کہ واپس ہاتھ کانپنا شروع ہوئے ایک وقت پھر ویسا ہوا کہ دانتوں سے چبا نہیں سکتے ایک وقت پھر ویسا ہوا کہ جسم میں بھاگنے کی چھلانگیں لگانے کی کام کاج کی پھرکی کی طرح گھومنے اور پھرنے کی طاقت نہیں ہے یہ فرضی چیزیں نہیں ہیں یہ اتفاقی چیزیں نہیں ہیں یہ خود سے ہونے والی چیزیں نہیں ہیں بلکہ اللہ پاک فرما رہے ہیں وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ جس کو ہم زندگی دیتے ہیں عمر دیتے ہیں اس کو لوٹا دیتے ہیں اس کی حقیقی عمر پر عمر اوندہ کر دیتے ہیں دوبارہ اپنی عمر میں افلا یاقلون صفت پہ غور کریں افلا یاقلون کیا پھر ابھی بھی سمجھ تمہیں نہیں آتی قرآن عزیز کا جو مزاج ہے بتانے کا اور سمجھانے کا عجیب ہے وہ یہ ہے کہ جب بندہ بات کرتا ہے اس بندے کی حیثیت ہوتی ہے اب یہ ہے کہ ہم آپس میں بیٹھے ہوئے ہیں تو بات اسی درجے کی ہو رہی ہے کہ جس درجے کے ہم آپس میں سارے بیٹھے ہوئے ہیں اگر یہاں پر چھوٹے بچے ہوں تو یہ والی بات نہیں ہوگی بلکہ تعبیر جو ہے وہ نیچے والی ہو جائے گی بالکل دیہات والے ہوں گے تو اس کی تعبیر جو ہے وہ علیحدہ ہو جائے گی اچھا یہ ہے کہ یہ یورپین بیٹھے ہوئے ہیں ان کی تعبیر ان کے حساب سے ہو جائے گی ہر بندہ ہر ایک حیثیت سے بات کو بیان کو تبدیل کرتا رہتا ہے تاکہ ان کی عقل کے مطابق آئے لیکن قرآن عزیز عالمی کتاب ہے آفاقی کتاب ہے پوری دنیا کے لیے کتاب ہے اس میں ایک ایسی تاثیر اور لچک اللہ پاک نے رکھ دی ہوئی ہے یوں بیان آتا ہے اوپر سے یورپ سے لے کر افریقہ کے جنگل میں بغیر کپڑوں اور وحشی جانوروں کے ساتھ گزارنے والا سارے یوں اگر برابر ہوتے ہیں ہر ایک یہ سمجھتا ہے یہ خطاب میرے لیے ہے اور میری عقل کے مطابق ہے میری سمجھ کے مطابق ہے وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ اگر کسی کو وہ امریکہ میں بیٹھا کہے وَآیَتُ لَّهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ مجھے کیا پتہ کھیت کیا چیز ہوتی ہے اچھا یہ ہے کہ وہ اندر رہنے والا وہ کہے کہ مجھے کیا پتہ کہ آسمان کی وہ چیزیں کیا ہوتی ہیں وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ جی اس کا تو پتہ ہے یہ ایک ایسی نشانی ہے
कि जिसमें सारे ही आ जाते हैं, जिसने ज़िंदगी में ज़िंदगी जिसको गुजारनी होती है उसको आना होता है। अफला याकिलून, इसमें अकल नहीं करते। वमा अल्लमनाहु शिअर वमा यंबगीला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम व मर्तबा को बतलाया जा रहा है कि हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना शेर सिखलाया और ना ही शेर इनके मुनासिब था, क्योंकि शेर में एक ख़्याली चीज़ें बहुत ज़्यादा होती हैं, मुबालगा आराई से ज़्यादा काम किया जाता है और ताबीर के तखय्युल को बहुत ज़्यादा उड़ाया जाता है। तो लिहाजा भला यम बगीला ये अम्बिया के मुनासिब भी नहीं है। इससे एक और चीज़ भी आ रही है, बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं, बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जिसको अपनाने में करने में कोई हर्ज की बात नहीं होती, लेकिन यह है कि जो मुक्तदा किस्म के लोग होते हैं, जो दीनदार किस्म के लोग होते हैं, उनको वो चीज़ें भी छोड़नी पड़ती हैं। वमा यम बगीला, कि ये गैर मुनासिब है, ये ऐसी चीज़ नहीं है। हाँ, जहाँ शिद्दत और वसत की गुंजाइश हो वो वसत भी लेनी चाहिए, लेकिन उस वसत के नाम से आज़ाद ख्याली को करते हुए, जी मुसलमान है जी, हर एक है, इस्लाम में इतनी शिद्दत और जिद्दत नहीं है। वमा यम बगीला ने यह भी बताया है कि गैर मुनासिब चीज़ों की तरफ मुक्तदा को, मुसलमान को और नेक आदमी को ऐसी वैसी चीज़ों में शरीक होना या उनके साथ मिलना मिलाना वो दुरुस्त नहीं है। इन हुआ इल्ला ज़िक्रुन व कुरआनुन मुबीन, ये तो नसीहत है और रोशन किताब है। लियुनज़िरा मन काना हय्यन व यहक़ुल क़ौलु अलल काफ़िरीन, और हिकमत इंज़ाल क्या है, कुरान मजीद को उतारा क्यों गया है, ताकि आप डराएँ ऐसे बंदे को, हय्यन जो ज़िंदा हो, जो जाग रहा हो, जिसका दिल हो, दिल उसका ज़िंदा हो, आप उसी को ही वो कर सकते हैं, जो बात मानने को तैयार नहीं आप उसको समझा नहीं सकते। वयहक़्क़ुल क़ौलु अलल काफ़िरीन, ताकि हुज्जत साबित हो जाए और काफ़रों के ऊपर बात तमाम हो जाए। अवलम यरौ अन्ना खलक़ना लहुम मिम्मा अमिलत अयदीना अनआमन फहुम लहा मालिकून, सुभान अल्लाह। इन्होंने ये नहीं देखा, अकली दलील दी है, हमने खलक़ना लहुम, हमने उनके लिए पैदा किया, मिम्मा अमिलत अयदीना, जो हमारे हाथों ने काम किया, हमारी फैक्ट्री ने काम किया, हमारे मैनेजमेंट ने काम किया, हमारे निज़ाम और नज़म ने काम किया, अनआमन जो पाए, फहुम लहा मालिकून, और वो उसके मालिक बन गए। अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि गाय के पेट में जब दूसरा बच्चा बन रहा होता है उस वक़्त तुम्हारा क्या किरदार होता है, तुम्हारा क्या किरदार होता है, क्या उसकी आंखें तुम बना रहे होते हो, क्या उसकी हड्डियां कौन बना रहा होता है, उसको रंग कौन कर रहा होता है, और रंग का अजीब बेहतरीन निज़ाम है कि जो जहां जिस बाल पे जितना हुआ है उतना ही के हसीन कारीगर किसी ने रंगत की है, और उसमें रंगत में कभी ऐसा भी नहीं होता कि ये ज़्यादा डार्क हो गया है, ये आँखों को चुभने वाला हुआ है, ऐसा रंग कभी जानवरों के ऊपर नहीं हुआ, और ऐसा भी नहीं हुआ कि ये रंग कर रहा आता है ये थोड़ा जहाँ डुल गया है, ये भी नहीं है कि अजीब कारीगरी के साथ वो रंगत, अजीब कारीगरी के साथ निज़ाम उसका चलाया गया, बनाया गया, और अल्लाह पाक ने साफ कह दिया, बनाया हमने, तुम्हारा कोई किरदार उसके अंदर नहीं है। बच्चा जब पैदा हुआ, वो घोड़ा हुआ, वो ऊँट हुआ, वो बकरी, वो खरगोश, कोई चीज़ भी हो, फहुम लहा मालिकून, ये किसका है जी, ये ज़ुबैर साहब का है, ये किसका है, ये अहमद भाई का है, ये किसका है, ये काशिफ साहब का है। अब फहुम लहा मालिकून, वो उसके मालिक बन जाते हैं। सिर्फ ये अल्लाह पाक ने कुदरत नहीं दिखलाई, अल्लाह पाक ने हर पहलू से फिर जाना, उस पहलू से सोचते हैं तो वो आयत है। चलो जी, इस पे तो हमारा किरदार नहीं था, अल्लाह पाक ने फरमाया हमने आपको बना के तो दे दिया, यहाँ पर भी इक्तफा कर लेते तो जानवरों से फ़ायदा हासिल ना कर पाते आप लोग, यहाँ पर हो जाता भी हमारा जानवर बनाना काम था, इसको पढ़ाओ खुद, इसको सिखाओ खुद, इसको स्कूल और तमीज़ खुद सिखाओ कि आपकी बात को माने, ये आपके ऊपर है, तब भी इसके बस में नहीं था। वज़ल्लना हालहुम, हमने उसको पढ़ा सिखा के तुम्हारे ताबे कर दिया, पढ़ा सिखा के तुम्हारे ताबे कर दिया। अगर घोड़े को खुद पढ़ाना होता, अगर जानवर को खुद पढ़ाना होता कि मालिक के घर में कैसे रहते हैं, इंसानों के साथ कैसे रहते हैं, तो लग पता जाता कि कैसे सिखाते हैं। एक वेड़ा खुल जाता है, पूरा मोहल्ला छत पे होता है। वज़ल्लना हालहुम, हमने उसको जलील कर दिया, मुसख़र कर दिया। एक छोटा सा बच्चा 100 ऊँटों की लैन को एक नकेल के साथ लेकर जा रहा होता है। वज़ल्लना हालहुम, एक वेड़े और बैल और कितनी गाय को एक बंदा हाँक के उसको चरा के रात को शाम को ले के आता है,
वज़लनल्ना हालहुम, ये हमारा काम है, हमने उनको तुम्हारे हवाले कर दिया। यहाँ पर भी इक्तफा होता तो तब भी मुकम्मल फ़ायदा जानवरों से ना होता। फ़मिन्हा रकूबुहुम वमिन्हा याकुलून, उस पर तुम सवारियाँ भी करते हो और उसमें से तुम खाते भी हो। कितने जानवर हैं यहाँ से, दूसरी जगह पे अल्लाह पाक फरमाते हैं अगर तुम्हें खुद जाना होता यहाँ से आपको सऊदीया और यहाँ से सऊदीया से आपको यूरोप और फिर ये है कि पाकिस्तान में एक जगह से दूसरी जगह, ये तो अब आई हैं मशीनरी और लोडर और ट्रक तो ये अब आए हैं। अगर आपको खुद लेके जाना होती कि ये एक बोरी उधर लेकर चले जाओ तो फिर क्या होता, तो लग पता जाता अपना सारा भार और सारा वज़न आप जानवर के ऊपर, ऊँट के ऊपर, घोड़े के ऊपर, खच्चर के ऊपर रखते हो और उसको लेकर तुम सारे के सारे लेके चले जाते हो। अगर ये होता कि एक बारी उसकी और एक इसकी, एक दफ़ा वो चढ़े और एक दफ़ा वो चढ़े, इंसान इंसान के साथ बारी लगाता है। अच्छा, एक वक्त में सवारी का काम उससे हो गया, अब दूध का काम उससे आगे आ रहा है, नहीं हुआ तो अब क्या करें, किस काम का है, अब जी इसको बेच दो, इसको सस्ते दामों बेच दो, अब ये फारिग हो चुका, एक्सपायर हो चुका, नहीं। कमाल के अल्लाह पाक ने चीज़ बनाई, वमिन्हा याकुलून, ज़बह करो बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, फिर उसको तुम खा भी लेते हो। ये एक ऐसी चीज़ बना दी है कि जिसको तुम खा भी लेते हो। वाला हम पिया, लेकिन खाने के बाद भी तुम्हारे लिए इसके फ़वाद ख़त्म नहीं हुए। वाला हम फ़ीहा मनाफ़िउ व मशारिब, इसमें तुम्हारे लिए बहुत से नफ़े हैं कि उसकी जिल्द से मशकीज़ा बना लेते हो। अच्छा जी, उसके सींगों को आप जो है वो उसके लिए दवाइयाँ, हड्डियों में कितनी दवाइयाँ जो है वो हड्डियों से बनती हैं, उसके बालों से क्या कुछ बनता है। वाला हूँ फ़ीहा मनाफ़िउ व मशारिब, और उसके पीने की भी बहुत सारी चीज़ें हैं। अगला जो लफ्ज़ आया है वो समझने वाला है, अफला यशकुरून, इतना बड़ा प्रोसीजर चलाया, इतना बड़ा निज़ाम चलाया, इस निज़ाम के बाद क्या तुम अब भी अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते। दूध का गिलास वैसे कोई बना दे, पिला दे, सर कहते बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। अगर कोई दूध की फैक्ट्री ही दे दे तो उसका कितना शुक्रिया अदा हो, ठीक है। अगर कोई एक ऐनक लेके दे देता है, शुक्रिया सर आपने ऐनक मुझे बनवा दी है, और जिसने आंखें दी हैं उसका शुक्रिया कितना होना चाहिए। अगर यह है कि कोई गोश्त वैसे ही खिला देता है, एक और बात, बाकी यह है कि गोश्त का माखा भी वो दे देता है कि आप ये इसको वो करें, उसका शुक्रिया कितना ज़्यादा बनता है। लेकिन ये है कि शुक्र का माना क्या है, एक तो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह, ये जो उसमें आता है ना अहादीस में, खाने पीने के बाद हर पल में अल्हम्द अल्हम्द शुक्र के माना में आता है। एक तो लफ्ज़ है वो मतलूब है, लफ्ज़ के साथ कैफियत मतलूब है। एक जगह पर आता है अफला यशकुरून वाली बात को मैं थोड़ा बढ़ाने लगा, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अत्अमनी हाज़ा अत्तआम वरज़क़नीहि मिन ग़ैरि हौलिन मिन्नी वला क़ुव्वा। खाने के बाद जो कोई शख्स, अबू दाऊद शरीफ में आता है, जो कोई शख्स खाने के बाद ये वाली दुआ पढ़ लेगा उसके पिछले सारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे। उसमें कौन सी ऐसी चीज़ है जिसमें वो पढ़ने से पिछले सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, तमाम तरीफ़ें उस ज़ात की हैं, अतअमनी हाज़ा अत्तआम, जिसने खिलाया मुझे ये खाना, मिन गैरि हौलि मिन्नी वला क़ुव्वा, जिसमें मेरा कोई किरदार और कमाल नहीं है। ये खाना मैं नाश्ता करके आया हूँ, इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है, इसमें मेरा कोई किरदार नहीं है। जब अपनी नफी इस दर्जे तक बंदा करता है कि मेरा कुछ नहीं, मेरा कोई कमाल नहीं, कुछ भी नहीं, जो है वो अल्लाह का करम है, इस कैफियत पर पिछले सारे गुनाहों को अल्लाह पाक माफ़ फरमा देते। अच्छा, उमूमन क्या होता है, ये मैंगो लेके आए जी, अल्लाह की शान जी। अच्छा, अब ये है कि फ्रूट आ गए, वो गर्मा आया, सर्दा आया, अंगूर आए, इनब आए, वो सारी चीज़ें जी अल्लाह की शान है। जब चाय और सैंडविच और पकोड़े सामने आ जाते हैं फिर कहते हैं बेगम की शान है, क्या कहते हैं, अम्मा की शान है, बहन की शान है। लेकिन अल्लाह पाक फरमा रहा है कि इस तरफ तुम्हारे किचन की बनी हुई चीज़ और खाना जो होता है उस पर उमूमन ख्याल और ध्यान नहीं जाता कि ये अल्लाह ने बनाया, ये अल्लाह ने खिलाया, ये अल्लाह की तरफ से है, उधर बिल्कुल जाता ही नहीं है। फ्रूट और दूसरी चीज़ें जिसमें अल्लाह पाक की तरफ से आता है उसमें फिर भी एक तबके का जाता है। अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि ये जो तुम्हारा दस्तरखान लगता है और किचन में चीज़ें पकती हैं, अफला यशकुरून, तुम अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते, ये भी पीछे अल्लाह ही का करम है, अल्लाह ही ये करते हैं, इसमें कोई नहीं है, ये यकीन मतलूब है। वत्तखज़ू मिन दूनिल्लाहि आलियतन लअल्लहुम युनसरून, शुक्र तो दूर की बात है, शुक्र में एक और चीज़ आती है,
कि जो चीज़ जिस चीज़ के लिए दी गई, शुक्र का असल मफहूम जो है, जो चीज़ जिस चीज़ के लिए दी गई उसको उसी में इस्तेमाल करना कमाल का शुक्र है। जो चीज़ जिस चीज़ के लिए दी गई उसको उसी चीज़ के लिए इस्तेमाल करना वो कमाल का शुक्र है। उसकी मिसाल लगा लें तो आप को कोई सवारी के लिए मोटर बाइक देता है तो आप कहते हैं जी शुक्रिया भाई। शुक्रिया भाई करने के बाद आपके ऊपर आपको उसने दिया था आपको कॉलेज जाने के लिए, यूनिवर्सिटी जाने के लिए, काम जाने के लिए, आप कहते हैं जी शुक्रिया, आजकल मैंने लोडर का काम शुरू कर दिया, उसके ऊपर जी पंप रख लेता हूँ, उसके ऊपर लोहा रख लेता हूँ, उसको ये वो कर लेता हूँ, यानी ऐसी चीज़ कपड़ा दिया। अभी देहात में थे वहाँ पर मिसाल मैंने दी, उन्होंने आपको हज से सऊदी अरब से रुमाल लाए आपके लिए कि जी आप ये रुमाल लाएँ ये लें, तो आप कहते हैं शुक्रिया। शुक्रिया कहने के बाद क्या है कि आप इसमें चारा अपने जानवरों का चारा बांध के ले आते हैं। अगरचे आपने उसको शुक्रिया कहा लेकिन उसके दिल के ऊपर क्या गुजरी थी कि मैं इसके लिए कहाँ से लाया हूँ और ये जानवरों को इसमें चारा खिला रहा है। जो चीज़ जिस चीज़ के लिए दी गई उसको उसके लिए इस्तेमाल करना ये कमाल का शुक्र है। ऐना कहे अगर इसको जूता है पाँव के लिए उसको सर पर रख लें, किसी ने टोपी दी है और उसको जो है वो घुटने पे बांध लें या पाँव में बांध लें, ये ना शुक्रिया। अगरचे उसको ज़ुबान से कह रहा है शुक्रिया बहुत मेहरबानी आपने दे, अफला यशकुरून में ये है कि आँखों को जिस चीज़ के लिए दिया गया उसको उसमें इस्तेमाल करना, दिमाग को जिस चीज़ के लिए दिया गया उसको उसके लिए इस्तेमाल करना, जानवर और दुनिया की जितनी भी आसाइशें हैं, दुनिया की जितनी भी आरइशें हैं, जितनी भी सहूलियात हैं, जिसको जिस चीज़ के लिए दी गई उसको उसमें इस्तेमाल करना ये शुक्र है। अल्लाह पाक फरमा रहे हैं शुक्र तो ये था कि ये इन चीज़ों को देखकर एक इलाह को इलाह मानते और तौहीद के राह पर और तौहीद की जान के ऊपर रासिख हो जाते, लेकिन शुक्र तो दूर की बात है, वत्तखज़ू मिन दूनिल्लाही आलिया, अल्लाह के अलावा कोई और खुदा बना लिए, और इस उम्मीद के साथ लअल्लहुम यंसुरून कि वो उनकी शायद कोई मदद पर मदद कर पाएँ, उनको है उनकी हेल्प कर पाएँ। ला यस्तेउना नसरहुम वहुम लहुम जुंदुम मुहजरून, ये उनकी ताकत और मदद की ताकत नहीं रखते, वहुम लहुम जुंदुम मुहजरून, वो सारे के सारे उसके अल्लाह के सामने वो ऐसी फ़ौज है, ऐसा गिरोह है, ऐसी जमात है, मुहजरून हाजिर हो जाएंगे, अल्लाह के सामने खड़े होंगे। फ़ला यहज़ुनका क़ौलुहुम इन्ना नअलम मा युसिरून व मा युलिनून। हासिब बिन वाइल एक काफिर है, यहूदी है, काफिर है, मुशरिक है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत मौके पर तकालीफ दी, और सरदार भी था, ये समझदार भी था, और अक्लियात और शेर व शायरी और इस पर भी बड़ा उसको नाज था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मजलिस में महफिल में आया, कब्रिस्तान से होता हुआ आया, कब्रिस्तान से होता हुआ आया, हड्डियाँ एक कब्र से उठा के लाया, जिसको मसलता था तो वो मसली जाती थी, रेजा रेजा हो जाती थी, मट्टी लेकर आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तमाम लोगों के सामने यूं मसला, मसलने के बाद यूं किया वो उड़ी। अब रब्बुका यस्तती'उ अन युहयिया हादिहिल इज़ाम, क्या आपका रब इसकी की ताकत रखता है कि इन हड्डियों को भी वो रब जिंदा करे, ये उसने सवाल किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो जवाब दिया जा रहा है, जिब्रील अमीन उतरते हैं और इसका ये आखिरी सारा जो आयात है सूरत यासीन की सारी इसी शान नज़ूल इसका यही है, इस पर जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतलाया जा रहा कि आप इन्हें बतला दें और आप इन्हें ये कह दें ये कर दें, ये सारा हो सकता था, लेकिन अंदाज़ इतना बेहतरीन अपनाया अल्लाह पाक ने, कमाल की मोहब्बत उसमें लचकती है, कमाल की मोहब्बत। एक ये है कि किसी को समझाना, एक ये है कि किसी को सीने से लगा के समझाना, सीने से लगा, बच्चा है छोटा, उसको तालीम तो हम दे सकते हैं, तालीम तो हम दे सकते हैं कि सजदा यूं करना है और सजदे के अंदर क्या पढ़ना है या क्या पढ़ा था उसको सीने से लगा के उसकी उसको जो है वो प्यार दे के हम पूछ सकते हैं या उसके कान में बता सकते हैं अल्लाह से क्या बातें की थी और अल्लाह से क्या आपका ताल्लुक और कितना जो है वो अल्लाह से मांगने का आपका तरीका है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह जल्ला जलालहू ने इस बात को तो समझाया लेकिन साथ में कहा फला यहज़ुनका क़ौलुहुम, ये काफिर आया और इसने आप सब के सामने यूं कहा कि यूं हुआ,
ये बात आपको कहीं गमगीन न कर दे। फला यहज़ुन का कौल हूँ, उनकी बात गमनाक आपको ना कर दे। अब अगली बात क्या है कि आपको कोई ये कहता है कि आप जाएं, आपको फलां बंदे ने बात की थी, मैं सुन रहा था और मैंने उसके अल्फाज भी सुने, मैं देख रहा था और मैंने उसके अल्फाज भी सुन लिए जो उसने आपको बात की, तो सारी तसल्ली हो जाती है कि मुझे बात करने की, मुझे बतलाने की और मुझे अपना मुद्दा पेश करने की ज़रूरत नहीं है। इन्ना नअलमु मा युसिरून व मा युलिनून, ये आया और इसने आपके गुस्ताखी की और आपके सामने यूँ ऐसी बात की, हम जानते हैं ये जो कुछ छुपाते हैं, जो कुछ ज़ाहिर करते हैं, हर एक चीज़ को हम जानते हैं। अवलम यरल इंसानु अन्ना खलकनाहु मिन नुतफतिन फइदा हुवा खसीमुन मुबीन। अल्लाह जल्ला जलालहू ने यहाँ दो अकली दलीलें दी इस बात पे कि अल्लाह दोबारा इन हड्डियों को ज़िंदा फरमाएंगे। एक अकली बात ये की कि इस इंसान को ये नहीं पता कि एक नुतफे से, एक कतरे से इतना बड़ा इंसान बना दिया, तो एक ज़र्रे से इंसान वो ज़ात नहीं बना सकती, एक कतरे से। अवलम यरल इंसान, और इसमें एक और चीज़ भी पी जा रही है, हालांकि शान नज़ूल यही है, सहाबा इकराम बैठे हैं, सारा कुछ है, लेकिन लफ्ज़ यहाँ पर अवलम यरल इंसान है। एक तो ये है कि आने वाले जितने भी इनकारी हैं, काफिर लोग हैं, वो तमाम इसमें शामिल है। दूसरा ये है कि अगरचे वो काफिर और मुशरिक जैसा कैसा भी है, उसका नाम भी सीगा राज में रखा जा रहा हत्तुल गुसा, कि उसको मजीद जिल्लत और उससे भी बतलाया बचाया जा रहा कि अगरचे वो इतनी बड़ी वो चीज़ कह चुका है, लेकिन ये है कि किसी का नाम लेकर किसी को जलील करना और रुसवा करना, ये भी हर एक जगह पर हर एक के लिए ज़रूरी नहीं। वो उसका वो नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ने खुद नाम भी लिए, कुरान अजीज़ में भी नाम आए, वो वाले पहलू से नहीं है, लेकिन ये कि अवलम यरल इंसान में दोनों पहलू जो है वो पाए जा रहे हैं, उनका नाम नहीं लिया गया। अन्ना खलकनाहु मिन नुतफतिन फइदा हुवा खसीमुन मुबीन, हमने उनको एक कतरे से, नुतफे से पैदा किया और वो आज झगड़ालू बन गया, आज वो वाज़े तौर पर हमारे सामने टक्कर लेने वाला बन गया। वज़ारबा लना मसलन व नसिया खल्क़ा, हमें ये बयान करने लगा मिसालें, कहने लगा कि भाई कैसे होगा, ये कैसे होगा, हड्डियाँ कैसे हो जाएंगी। क़ाल मन युहयिल इज़ाम व हिय रमीम, और कहता है कि कौन पैदाइश करेगा, कौन इनको ज़िंदा करेगा जबकि ये मट्टी मट्टी हो जाएंगी, बोसीदा और हड्डियाँ हो जाएंगी। रमीम कहते हैं बिल्कुल मट्टी मट्टी, रेज़ा रेज़ा होना। कुल कह दीजिए, युहयिल्लज़ी अंशअहा अव्वल मर्रा, इसको वही ज़ात पैदा करेगी, इसको वही अल्लाह पैदा करेंगे। अंशअहा अव्वल मर्रा, जिसने इसको पहली दफ़ा पैदा किया। वहुवा बिकुल्लि खल्क़िन अलीम, वो हर एक चीज़ को खूब जानने वाले हैं। सिर्फ ये चीज़ नहीं है, इससे ये भी पता चल रहा, ये चीज़ नहीं है कि एक हमारे यहाँ यूँ ही होता है कि जो इंजीनियर है वो इंजीनियर ही होता है, जो डॉक्टर है वो डॉक्टर ही होता है, उससे दूसरा ना मुतालबा किया जाता है और ना ही उससे कुछ पूछा जाता है। दुनिया में सिर्फ एक मौलवी है जिससे तमाम कामों की उम्मीद भी रखी जाती है और मुतालबा भी किया जाता है, उसका ताना भी दिया जाता है, मौलवी साहब किसी कीता की है, यानी वो आलिम बना है तो उससे वो डॉक्टरी के मसाइल, उससे जो आज का कोई अच्छा यूनिवर्सिटी का बड़ा कोई जो प्रिंसिपल भी हो और बड़ा भी हो, प्रोफेसर भी हो, उनसे कहें कि भाई आप वेबसाइट बना दें तो सवाल ही दुरुस्त नहीं होगा। भाई मौलवी साहब को मज़हब के लिए है, मज़हब की चीज़ पूछें, उनसे मज़हब की हैं वो सारा कुछ है, यानी अल्लाह जल्ला जलालू की ये सिफत है। ये जो सिफत दूसरों से हम मतलूब कर रहे हैं कि हर एक चीज़ इनको आनी चाहिए, ये इंसानों के बस का काम ही नहीं है। अल्लाह पाक वहुवा बिकुल खल्क़िन, ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि इस नुतफे से इंसान बनाना, ज़र्रे से पहाड़ बनाना, कतरे से समंदर बनाना और पूरी कायनात को बनाना, सिर्फ ये नहीं है। वहुवा बिकुल खल्क़िन, हर एक खल्क़िन नकीरा है, छोटी सी छोटी चीज़ भी बनाते हैं और बनाने में आलीम भी हैं, माहिर भी हैं, जानते भी हैं। एक ये है कि बना लूँगा लेकिन वो अनाड़ी है, उसको बनाना नहीं आता, यहाँ अलीम है। और सिफत अलीम ऐसी सिफत है, ये है कि भी आप किसी को कहते हैं भी फ्रीज़र का काम कर लेते हैं, जी कहते हैं मैंने 20 साल पहले किया तो था लेकिन अब देख लेता हूँ, ये अब अलीम नहीं है,
ये आलिम थोड़ी देर इसने जाना था ये भूल चुका। अल्लाह का इल्म आलिम की सिफत जब आ गई, अल्लाह पाक जैसे पहले जानते थे वैसे अब जान रहे, वैसे ही मुस्तकबिल में जानेंगे कि अल्लाह को ये कि इंसान बनाए हुए इतने हज़ार साल हो गए हैं, अब दोबारा इंसान इस तरह से बनाना भूल चुका होगा। सिफत आलिम ये बतला रही है कि वला रब्बू का नसीया मनसिया वाला को कैफियत नहीं है। वमा रब्बू का नसीया, आपका रब भूला नहीं है, नसीया मनसिया नहीं है। वहू अभी कुल खल्किन आलिम। फिर एक और अल्लाह पाक ने मिसाल दी अरबी अरबियों को, वो हिस्सी मिसाल जो वो ख़ुद इस्तेमाल किया करते थे। उनके यहाँ दो दरख्त होते थे, एक का नाम था मरख और एक का नाम था आइफार। ये बांस की कोई थे किस्म थी, पौधे थे, और उसको जो तोड़ते थे, जैसे हम अपनी माचिस को तीली और माचिस को यूं मारते हैं तो आग निकलती है, तो वो एक को नर कहते, एक को मादा, एक को मेल, एक को फीमेल। अच्छा, एक से वो टहनी तोड़ते और दूसरे से भी टहनी तोड़ते। जब एक से तोड़ते तो उससे पानी का कतरा निकलता, दूसरे से तोड़ते उससे भी पानी का कतरा निकलता। एक को दूसरे के ऊपर यूं रगड़ते थे, उनके पानी के बीज में से एक चिंगाड़ी और सुलगती हुई आग निकलती, वो आग वो इस्तेमाल किया करते थे। अल्लाह पाक ने फरमाया जो ज़ात टपकते हुए पानी और सब्ज़ो साफ सर सब्ज़ो शादाब दरख्त में से आग निकाल सकती है तो वो तुम्हें दोबारा ज़िंदा भी कर सकती है। जिसको इस्तेमाल करते हो कि ये सब्ज़ है और इसमें पानी के कतरे हैं और इसमें से आग अल्लाह पाक निकाल रही हैं, जो एक ज़िद में से ज़िद निकाल सकते हैं तो वो हकीकत में हकीकी चीज़ में से भी निकाल सकते हैं। अल्लज़ी जअला लकुम मिनश्शजरिल अख़दर नारा, वो ज़ात दोबारा ज़रूर पैदा करेगी जिसने तुम्हें सर सब्ज़ दरख्त में से आग को पैदा किया। फ़ैज़ा अंतुम मिन्हु तूक़िदून, तुम उसको सुलगाते हो और सुलगा लेते हो। अवलैसल्लज़ी खलक़स समावाती वल अर्ज़ा बिक़ादिरीन। तीसरी एक कमाल की मिसाल अल्लाह पाक ने दे दी कि आपको तो इस चीज़ पे शक है कि एक, जैसे हम कहते हैं ना मिसाल देने के लिए, जी अब ज़ुबैर साहब को ये अमूमन जो ख़तीब और ये नकीब होते हैं वो करने के लिए, जी अब बारी आ चुकी है ज़ुबैर साहब की, लेकिन ज़ुबैर साहब के बुलाने से पहले मैं अहमद साहब को नात के लिए बुलाता हूँ। लेकिन दोनों चीज़ें होंगी, दोनों चीज़ें इस तरह की हो कि ऐलान इस तरह से कर दिए कि ज़ुबैर साहब की बारी है, प्रोफेसर साहब की बारी है, लेकिन इसके बीच में एक और चीज़ आ चुकी है। तो अल्लाह जल्ला जलालुहु ने बताया, अब इन्होंने पूछा कि ये इन मुर्दा को ज़िंदा कैसे करेंगे। अल्लाह पाक ने फरमाया क्या जिसने ज़मीन और आसमान को पैदा किया वो तुम्हें पैदा नहीं कर सकता? जिसने दूसरी जगह पर अंतुम अशद्दु खल्कन अमिस समा, क्या तुम्हारा बनाना ज़्यादा मुश्किल है या आसमान का? दूसरी जगह पर अल्लाह पाक फरमाते हैं कि अल्लाह जल्ला जलालुहु ने लखल्कु समावाति वल अर्द अकबर मिन खल्क़िन नास वलाकिन अक्सर अन्नास ला यालमून। ज़मीन और आसमान का बनाना इंसानों के बनाने से ज़्यादा है, लेकिन बहुत सारे लोग इस चीज़ को समझते तक नहीं। ये दरवाज़ा है, इस दरवाज़े से कहें कि ये टेबल गुजर जाएगा, सब कहते हैं जी टेबल अंदर आया है तो बाहर भी चला जाएगा। अच्छा, फिर दूसरा सवाल ये होता है कि ये लैपटॉप इस दरवाज़े से गुजर जाएगा, तो कहते हैं नहीं गुजरेगा। लैपटॉप इस दरवाज़े से गुजरेगा, कहते हैं नहीं गुजरेगा। लखल्कु समावाति वल अर्ज़ अकबर मिन खल्क़िन नास या अवलैसल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ बिक़ादिरिन अला अन यख़लुक़ मिस्लहुम, कि ज़मीन और आसमान और इसका निज़ाम किसने बनाया? अल्लाह ने। और इंसान का? अल्लाह नहीं बना सकते इंसान का, अल्लाह नहीं बना सकते। ये नज़रिए के तौर पर रह रहा है, लेकिन सोचने की बात है, हम सारे एक ही कश्ती के सवार हैं, हम एक ही कश्ती के सवार हैं, एक ही मुआशरे का जुज़ हैं और एक ही ख़ानदान के अफराद हैं। यकीन वाले पहलू से फ़िक्र करनी पड़ेगी कि अल्लाह के ऊपर मुकम्मल यकीन कि अल्लाह जल्ला जलालू एक ज़ात हैं जो करते धरते ज़ात हैं, कोई नहीं है। और इस चीज़ का इस्तेहज़ार, हम इनकार तो नहीं करते कि हमने मरना है और दोबारा अल्लाह के सामने खड़ा होना है, लेकिन ये है कि इकरार और यकीन वाले आमाल भी नहीं करते, इकरार और यकीन वाले आमाल भी नहीं करते कि जो इस चीज़ के ऊपर दलालत कर रहे हों कि हमने मरना है। कह तो रहे होते हैं कि हमने मरना है, तोते की तरह, तोते को किसी ने समझा दिया, शिकारी ने, शिकारी था, उसने कहा कि मैं तो शिकार करता हूँ, लेकिन तोते को ऐसी चीज़ सिखाना
मैं उसको सिखा दिया कि आपने ये कहना है शिकारी जाल लगाएगा फिर वो दाना फेंकेगा, हमने दाना नहीं खाना। और तोता साहब क्या थे कि जाल में बैठे दाना खा रहे थे, फंसे बैठे थे और यही कह रहे थे कि शिकारी जाल लगाएगा फिर वो दाना बिछाएगा। हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आमाल में दोनों जहानों की कामयाबी है, हमारी ज़ुबानों पर तो है तोते की तरह, लेकिन हकीकत होगी समझ होगी तो फिर ना जाल में फंसना था। अगर तोते को समझ होती तो जाल क्या चीज़ है, शिकारी क्या चीज़ है, दाना क्या चीज़ है, तो वो फंसा ना। आज हम सारे ज़ुबानी तौर पर तो कह रहे हैं लेकिन साथ में फंसे हुए भी हैं इसी वजह से कि फ़हम और यकीन मुकम्मल नहीं है। बला वहुवल खल्लाकुल अलीम, बला क्यों नहीं? अल्लाह पाक ने ख़ुद से जवाब दिया, सवाल किया ऐसा कि बताओ कि जो ज़ात ज़मीन और आसमान को बना सकती है क्या वो इस चीज़ की कुदरत नहीं रखती कि वो तुम्हारे जैसे इंसानों को दोबारा बनाए या इस जैसी मखलूक को दोबारा बनाए नहीं करती? भला अल्लाह पाक को पता था कि इनके पास जवाब नहीं, या इनका जवाब भी यही है भला वहुवल खल्लाकुल अलीम, खालिक भी नहीं फरमाया, खल्लाक बनाया कि खूब बारीकी से और बेहतरीन चीज़ बनाते हैं। और साथ में यहाँ पर क्या है, अलीम फिर दोबारा भी आया है कि खूब जानने वाला भी है, कारीगर है और बेहतरीन सनात करता है। और बनाने में चलो अगला एक प्रोसीजर होता है जी, डॉक्टर साहब आए हैं जी, इंजीनियर साहब आए हैं, ये पुल बनाना है जी, कमाल का पुल बनाएंगे, कितने दिन लगेंगे जी? कहते कम से कम 3 साल लगेंगे। अच्छा मटेरियल कितना चाहिए होगा? इतने अरब और खरब डैम हमारा बन रहा है। अच्छा जी हमें ये मुल्क में ये चीज़ें चाहिए। अच्छा लेबर कितनी चाहिए? लेबर कम से कम 2-3 हज़ार चाहिए, 2-3 साल लगेंगे, इतना वो लगेंगे, कमाल की चीज़ बना के देंगे, ये जापान ने लिया है, ये यूरोप ने लिया है, ये तुर्की ने लिया है, ये फलां की कंपनी है। अब अल्लाह पाक ऐसा निज़ाम बनाते तो हैं, बनाने में कितना मटेरियल, बनाने में कितनी लेबर, कितने कारीगर, कितने डॉक्टर, कितने माहरीन। इन्नमा अमरुहु इदा अरादा शैयन, अल्लाह पाक का बनाने का फ़ैसला तो ये है कि किसी चीज़ को बनाने का जब वो इरादा, जब वो उस चीज़ का फ़ैसला फरमाते हैं कि इस चीज़ को बनाना है तो फिर क्या होता है, अय्यकूल लहू कुन, कहते हैं कि हो जा, फ़यकून, वो चीज़ फौरन हो जाती है। ये अल्लाह की कारीगरी और बनाना है। और उलमा ने लिखा है काफ और नून कुन, अल्लाह पाक काफ और नून के भी मोहताज नहीं है, हो जा के भी मोहताज नहीं है, लफ्ज़ के बग़ैर बोले भी चीज़ को बना सकते हैं, अल्लाह पाक की कुदरत कामिला ऐसी है। जब ऐसी ज़ात है फ़सुबहान अल्लज़ी, पाक है वो ज़ात, कमाल की है वो ज़ात, बियदिही मलकूत कुल्ली शैइ, इसमें भी बड़ा इशारा है कि सारी कायनात को बनाया, कायनात को जब सारा बनाया तो हो सकता है कि कायनात का कोई जुज़ जब रश हो जाता है तो रश के बाद पता नहीं चलता, रश हो जाता है तो पता नहीं चलता, और जब ज़्यादा जायदाद होती है तो जायदाद का पता नहीं चलता, ज़्यादा दुकानें हो जाती हैं, क्लासें हो जाती हैं, ज़्यादा इदारे हो जाते हैं तो हर एक की पता नहीं चलता। लेकिन यहाँ ये निज़ाम नहीं है, कुन से सारी कायनात को बना भी देते हैं, बियदिही मलकूत कुल्ली शैइन, अल्लाह पाक के हाथ में अपनी बादशाहत की हर एक चीज़ है, बी कुल्ली कुल्ली शैइन में दो चीज़ है, एवरीथिंग और हर एक चीज़ है, और साथ में शैइन में नकीरा से हकीर से बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं ऑफिस में पड़ी होती हैं, बेहतरीन बेहतरीन चीज़ें तो पती होती हैं लेकिन ये एक पेपर है, कोई ऐसी चीज़ है उसको तरफ बंदा ध्यान भी नहीं जाता, उसको बंदा भूल ही जाता है। शैइन में इसकी भी नफ़ी की जा रही है कि हकीर से हकीर, अदना से अदना, छोटी से छोटी, फजूल से फजूल चीज़ भी अल्लाह के हाथ में है। वही लई ही तुरजून, और उसी की तरफ लौट कर जाना है। सूरत यासीन की कितनी जानदार बात है कि सारी बात अल्लाह की कुदरत को करते हुए अब इस चीज़ का यकीन है कि ऐसी ज़ात की निशानियों में रह कर वही लई ही तुरजून, तुम सबको वहाँ लौट कर जाना है ऐसी ज़ात के पास। और ये चीज़ें सारे चीज़ों के लिए नहीं है कि चीज़ों में लगकर चीज़ों का हो जाना, बल्कि इसलिए है कि चीज़ों में लगकर अल्लाह की कायनात और अल्लाह की कुदरत और अल्लाह की शान के ऊपर अपना यकीन बनाना। अल्लाह जल्ला जलालहु सूरत यासीन का यकीन हम सबको नसीब फरमाएं। آل النجاح جوزيت مو عن جمعنا رأي الإله بجنات وتنا.